अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो बनाने का मकसद है वो मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाना है। अगर आपके मोबाइल की आवाज़ कम हो चुकी है तो उसको किस तरह बढ़ाना है, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखना है दोस्तों। मैं आपको इसकी आवाज़ जो है बढ़ा कर दिखाऊंगा कि किस तरह आपने किसी भी मोबाइल की अगर आवाज़ कम हो जाती है, टेक्नो का हो, इन्फिनिक्स का हो, वीवो का हो, कोई भी मोबाइल हो, उसकी आवाज़ का मसला आता है तो वो उसको किस तरह आपने हल करना है दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग की थोड़ी बहुत नॉलेज रखते हैं तो ये काम आप खुद कर सकते हैं घर में। आप इसका मसला जो है आवाज़ का वो आप खुद हल कर सकते हैं, क्योंकि ये कोई मुश्किल काम नहीं है। मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझाऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकेंगे। दोस्तों, मोबाइल फ़ोन पुराना होने की वजह से उसके अंदर जो मट्टी वगैरह चली जाती है, उसकी जाली जो होती है स्पीकर की वो बंद हो जाती है। उसे हम हमने साफ करना है। ये जो इसके अंदर मट्टी है वो साफ करनी है। हमने सुई ले लेनी है। सुई की मदद से इसकी जो जाली है उसके अंदर जो जाली के अंदर जो सुराख होते हैं वो बंद हो जाते हैं मट्टी की वजह से। ये देखें, मैं आपके सामने सुई को हल्का हल्का सा इन सुराखों के अंदर लगाऊंगा और इनके सुराख जो होते हैं जाली के वो खोल लूंगा। तो इससे हमारे मोबाइल की आवाज़ जो है तकरीबन 50% ज़्यादा हो जाएगी। तो सुई को बिल्कुल आराम से लगाना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना, क्योंकि ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे तो मोबाइल की जो जाली है स्पीकर के ऊपर जो ये जो जाली लगी होती है वो डैमेज हो सकती है, ख़राब हो सकती है। तो इसके साथ आपके मोबाइल का मसला बढ़ जाएगा। तो आपने बिल्कुल घबराना नहीं, आपने ब्रश लेना है, हल्का सा पेट्रोल लगाकर उसको, पेट्रोल या एमबीसी आपके पास है वो लगानी है, ज़्यादा नहीं लगानी। अगर ज़्यादा लग जाए तो इस तरह गिरा लेनी है। तो इसके ऊपर ये देखें, ये जो जाली हमने साफ किया उसके ऊपर जो मट्टी वगैरह आई थी वो हमने ब्रश की मदद से क्लीन कर लिया है, सफाई कर लिया उसकी अच्छे तरीके से। फिर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये स्पीकर जो है, जाली जो है बिल्कुल साफ हो चुकी है। तो इस तरह ही नीचे वाले स्पीकर की आवाज़ जो रिंग ट्यून होती है वो बहुत ही कम हो जाती है। गाना वगैरह कोई भी चलाते हैं तो आवाज़ कम आती है। आपने इसको भी क्लीन कर लेना है, आपने इसको भी साफ कर लेना है। ब्रश को थोड़ा सा पेट्रोल और लगाएंगे तो इसको अच्छे से साफ करेंगे। ये चार्जिंग जैक जो होती है वो बेस वो भी आपने साफ कर लेनी है इसकी मदद से। ये देखें, बिल्कुल जो जाली है वो साफ हो चुकी है। दोस्तों, मट्टी वगैरह जो पुराने मोबाइल के अंदर ये मसला आता है, मट्टी वगैरह चली जाती है तो उसको हमने ब्रश की मदद से जो है वो क्लीन करना है। अब मैं चेक करूंगा हमारे मोबाइल की आवाज़ के अंदर कुछ फर्क आया या नहीं आया, कुछ डिफरेंस हुआ या नहीं हुआ। दोस्तों, मेरे मोबाइल की आवाज़ बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बिल्कुल जेन्युइन मोबाइल की तरह, जिस तरह जेन्युइन मोबाइल की होती है। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखने का शुक्रिया। दोस्तों, चैनल को